तो मैंने बनाया है एक ब्लूटूथ स्पीकर। ये पहले एक स्पीकर था जिसे मैंने कन्वर्ट किया है एक ब्लूटूथ स्पीकर में। मैंने इसे कैसे बनाया है इसका फुल डिटेल वीडियो मैंने इसी चैनल पे अपलोड कर दिया है, आप जाके देख लेना। तो चलते हैं इसका साउंड टेस्टिंग करने। गाइस आप लोग वीडियो तो देखते हो मगर सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं करते। आपके एक सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है। हाँ मुझे मालूम है गाइस, कुछ ज्यादा हो गया। सब्सक्राइब कर लो यार, प्लीज सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में।